हल्क, शैतान के मुंह पर गुस्सा क्यों मारा? हल्क का आज दूसरा दिन है रोजा रखने का। हल्क रात के 2 बजे नींद से उठकर खाना बनाने जाता है। उसके बाद शहरी खाकर वजू करता है। उसके बाद नमाज के लिए खड़े हो जाता है। नमाज पढ़ने के बाद हल्क अपने ट्रैक्टर को लेकर खेत में जाता है। खेत में जाकर ट्रैक्टर से हल चलाता है। ट्रैक्टर चलाते चलाते दोपहर के टाइम में बहुत गर्मी और प्यास लगता है। हल्क थोड़ा आराम करने के लिए ट्रैक्टर से नीचे उतरता है, लेकिन तभी शैतान वहां पर आ जाता है और उसको खाने के लिए एक बोतल पानी देता है। हल्क को बहुत गुस्सा आ जाता है और शैतान के मुंह पर बहुत जोर से एक गुस्सा मारता है। उसके बाद शैतान डर के मारे वहां से भाग जाता है और हल्क अल्लाह से शुक्रिया करता है, क्योंकि उसको शैतान के वसवास